कि आज का उद्घाटन इसको प्रधानमंत्री जी ने वाराणसी से किया है। 18 बोगी की यह ट्रेन अति आधुनिक सुविधाओं से लैस है। आम आदमी के यह सफ़र को बहुत सुगम बनाती है और यात्रियों को एक बहुत ही सुंदर ज्योतिर्लिंगों के दर्शन की सुविधा प्रदान करती है। और आपको मालूम है कि महाकाल उज्जैन का और काशी विश्वनाथ वाराणसी का ये दोनों ही ज्योतिर्लिंग हैं और इन पे यात्री जाते हैं, तो धार्मिक यात्रा के लिए बहुत ही सुंदर कनेक्शन है।